अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मलिक आमिर मीद और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं मिनी दूध। हमारे चैनल को कर दें जल्दी से सब्सक्राइब। दोस्तों आज जो है वो माइक नहीं लगा हुआ, तो थोड़ा सा आवाज़ के साथ आपको जो है वो कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। दोस्तों जिस तरह कि आपको पता है कि गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई है, तो परिंदा जो है गर्मी को जो है ना वो बर्दाश्त नहीं कर सकता, बड़ी मुश्किल से बर्दाश्त करता है। तो इसको ठंडा रखने के लिए कुछ ना कुछ जो है वो काम करने पड़ते हैं, ताकि आपका परिंदा जो है वो अंदरूनी तौर पर ठंडा रहे और आगे जो है सर्दियों में जाके अच्छी अच्छी ब्रीड कर सके। देखिए दोस्तों, आज जो मैं आपको चीज़ बताने वाला हूँ इंतहाई शानदार है, बिल्कुल फ्री वाला आजकल उसका हिसाब है। और आपने जो इनको देनी है वो बिल्कुल ही फ्री है, यानी कि आपका कोई खर्चा नहीं करवाने वाला। मजे से आपने वीडियो को देखना है और तसल्ली से वीडियो को देखना है, खर्चा नहीं मैं आपको करवाने वाला इस वीडियो में। दोस्तों आपको पता है कि आजकल एक मौसमी फल चल रहा है तरबूज, जिसे वाटरमेलन इंग्लिश में कहा जाता है। तो आपने अपने परिंदों को कुछ भी रखा हुआ है, जावा स्पैरो है, लव बर्ड है, कुछ भी आपने रखा हुआ है, तो आपने जो है ये उनको देना है। घर में बिल्कुल आप खाते होंगे, डेली इसको खाते होंगे, बस कुछ हिस्सा उसका काट के जो है आपने अपने परिंदों के आगे रख देना। कोई भी आपका परिंदा है या जो बच जाता है, जो छिलकों के साथ थोड़ा थोड़ा बच जाता है, उनको पीस काट के पिंजरों में, कॉलोनी कुछ भी आपके पास है उसमें रख दें। परिंदा खुद ही जिसकी जितनी उसको जरूरत होगी वो खा लेगा। इसको इस्तेमाल का थोड़ा सा तरीका का सुन लें कि ये आपने हफ्ते में 2 से 3 बार देना। कोशिश करनी है आपने कि इसको 2 से 3 से ज्यादा बार आपने नहीं इस्तेमाल करवाना। ये नहीं कि आप डेली से काम पर लग जाए, डेली आपने नहीं इस्तेमाल करवाना। सिर्फ 2 बार हफ्ते में इस्तेमाल करवा लें या 3 बार करवा लें। इसके फायदे बेशुमार होते हैं। परिंदा गर्मी में जो है वो खाता पीता बहुत कम है, यानी कि दाना जो है बहुत कम खाता है, क्योंकि गर्मी होती है, डिस्टर्ब होता है। अगर आप ये वाटरमेलन तरबूज अपने परिंदे के आगे सर्व करते हैं, उसको देते हैं, तो उसका फायदा ये होगा कि ये एक हिसाब का पानी ही होता है। उसकी खाने वाली कमी भी पूरी हो जाएगी और पानी की जो डिहाइड्रेशन उसको हो जाती है, गर्मियों में पानी की कमी हो जाती है, पानी की कमी भी पूरी हो जाएगी। और वो दाना तो नहीं खाता, क्योंकि वो ज़ाहिर है गर्मियों में परिंदे दाना कम खाते हैं, सर्दियों में ज़्यादा खाते हैं। तो वो जब ये खाएगा तो ये एक तरह का सॉफ्ट फूड है, वो उसको खाएगा और उसके खाने वाली कमी भी, दाने वाली कमी भी जो है वो पूरी होगी। ज़बरदस्त चीज़ है, इंसान भी खाते हैं आजकल। आपको जगह जगह पे बेचारा ये रुलता हुआ नज़र आ रहा है। इस दवा इस सीज़न में इसके रेट जो है वो बहुत कम है। हमारे इलाके में जो है अब जो 20-25 रुपए किलो पर आ गया है, लेकिन परिंदों को आपने ज़रूर देना है। मौसमी फल है, सस्ता भी है और पानी की कमी को पूरा करिएगा। याद रखिएगा, ये आपकी पानी की कमी परिंदों की जो है वो पूरा करेगा। गर्मी में परिंदे सोकड़े में चले जाते हैं, क्योंकि वो दाना खाना कम कर देते हैं। तो इस तरह की जो चीज़ें होती हैं जिसमें पानी की मिकदार वाफर होती है, वो आपने अपने परिंदों को देना है, ताकि आपके परिंदे सेहतमंद रहें, हेल्दी रहें, एक्सपायर्ड ना हो, उनको गर्मी की शिद्दत महसूस ना हो। अगर आप जो है इस गर्मी में अपने परिंदों का ख्याल रखेंगे, तो आगे चल के एक तो परिंदे आपको दुआ भी देंगे कि ये भाई बहुत अच्छा है, हमें अपने पास लेकर आया, हमारी बड़ी खिदमत करता है। बड़ा परिंदे आपको दुआ देंगे, अल्लाह के आगे वो आपके लिए दुआ करेंगे। और अगर उनकी दुआ लग गई, और ज़रूर लगेगी इंशाल्लाह ताला, तो फिर आपके जो है वो दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करेंगे। जो भी आपकी मुश्किलात होंगी इंशाल्लाह ताला आसान होंगी, क्योंकि ये बेज़ुबान है। इनकी खिदमत करोगे तो अल्लाह ताला आपसे राज़ी होगा। और दूसरी इसके फ़ायदा ये होगा कि परिंदा सेहतमंद रहेगा, हेल्दी रहेगा। और आगे ब्रीडिंग सीजन जब शुरू होगा, 9वें 10वें महीने में आप ब्रीड पर लगाएंगे, तो इंशाल्लाह ताला आपके पास अच्छी अच्छी ब्रीड जो है वो ये परिंदा देगा, क्योंकि अभी आप उसकी खिदमत करोगे, आगे चल के वो आपकी खिदमत करेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो इतनी थी कि आप अपने परिंदों को जो है वो वाटरमेलन का इस्तेमाल जो है ज़रूर करवाना है। जिस तरीके से बताया तो उस तरीके से भी करवा सकते हैं कि हफ्ते में 2 बार या 3 बार आप इस तरह के पीस काट के रख दें। या अगर आप उनको ये जूस करके, ग्राइंड करके जूस देना चाहते हैं, तो वो भी दे सकते हैं। यानी कि पानी की जगह पे भी आप इनको फीडरों में भर के जो है आप दे सकते हैं। और वो भी आपने 2 से 3 बार ही देना है, ज़्यादा वो भी नहीं देना। लेकिन 2 तरीके से इस्तेमाल करवा सकते हैं, साबुत भी इस्तेमाल करवा सकते हैं और इसका जूस निकाल के भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसी लगी है आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। आपका इस वीडियो के मतलब कोई भी सवाल हो, हमें कमेंट सेक्शन में पूछें, इंशाल्लाह ताला आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। दोस्तों मिलते हैं आपके साथ अगली इस और मालूमाती वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।